वेलकम टू अब्बास आयुर्वेदा। अब्बास आयुर्वेदा में आज हम बताने की कोशिश करेंगे बहुत ही कॉमन बीमारी जो बच्चों और बड़ों और महिलाओं में सभी में देखी जाती है, वो है कफ यानी कि काश यानी कि खांसी। और खांसी हम जैसे कि जानते हैं कि बहुत ही कॉमन बीमारी है जो सभी में प्रेजेंट होती है, चाहे बच्चा हो या बड़ा हो या महिला हो, सभी में रहता है। ये वैसे तो एक कई सारे बीमारियों के लक्षण भी हैं और ख़ुद में एक बीमारी भी है। वैसे आयुर्वेद में हम अगर बात करें तो आयुर्वेद में पाँच प्रकार की जो है काश यानी कि 5 प्रकार की खांसी का वर्णन किया गया है, जिसमें बिफोर द फर्स्ट इज द वातस, सेकंड इज पित्तस, और थर्ड वन इज द कफस, और फोर्थ वन इज द कष्टजा यानी कि कष्टजा कोस्ट बाय इंजरी, कोई इंजरी होने की वजह से हो। फिर फिफ्थ वन इज द क्षयज यानी कि क्षयज कफ का वर्णन, क्षयज काश का वर्णन किया गया है। फिर हम बात करते हैं अकॉर्डिंग टू मॉडर्न साइंस में मोस्टली 2 प्रकार के कफों का वर्णन किया गया है, एक ड्राई कफ और दूसरा वेट कफ यानी कि प्रोडक्शन वाला जिसमें बलगम वगैरह आता हो। तो ऐसे में हम बात करेंगे ड्राई कफ जैसे कि किसी पेशेंट को बार बार उसके क्या लक्षण हो सकते हैं ड्राई कफ के, जैसे किसी पेशेंट को बार बार छींक का आना, नाक से खुजली का होना, आँखों में पानी का आना और गला खराब रहना और सांस जैसी तकलीफ, सांस लेने में तकलीफ़ होना, लंबे समय तक खांसी का बना रहना, और ठंड के समय ये प्रॉब्लम्स और ज़्यादा बढ़ जाती है, यानी कि खांसी के जो बेग हैं वो और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ऐसे में हम उसको एलर्जिक कफ के नाम से एलर्जिक कफ की संज्ञा देंगे। फिर अगर हम बात करें खांसी के साथ का बुखार का आना या वज़न का कम होना या बार बार बुखार का आना या फिर भूख का कम लगना, ये एक इसको हम इन्फेक्टिव खांसी की संज्ञा देंगे। इसमें चाहे वो वायरल हो सकता है, बैक्टीरियल हो सकता है, या फिर फंगल हो सकता है, या टीबी भी हो सकता है। और अब हम बात करेंगे लंग्स कैंसर की वजह से खांसी का बना रहना। तो ऐसे में हमने देखा है कि जो खासकर ओल्ड एजेस पेशेंट में जिनमें कैंसर की शिकायत रहती है, तो ऐसे पेशेंटों में उनका वेट कम होता है और लंबे समय तक खांसी बनी रहती है। तो हमें चाहिए कि इसका भी हम ध्यान रखें। और फिर बात करते हैं एक खांसी का एक और बहुत बड़ा रीज़न है, जिसे किसी फेफड़ों में पानी का भर जाना या फेफड़ों में पानी का आ जाना। तो उस कंडीशन में भी चेस्ट पेन रहेगा पेशेंट डिस्कम्फर्ट महसूस करेगा, और ख़ासकर वो सोने वाली पोजीशन में, ख़ासकर वो जब लेटने की कोशिश करेगा तो उसको बार बार खांसी और बहुत सीवियर पेन की संभावनाएं रहेंगी। बात करते हैं कि खांसी आती क्यों है, खांसी का मुख्य कारण क्या हो सकता है। तो खासकर हम मॉडर्न साइंस की अगर यहाँ पे बात लें तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो भी ऑर्गन्स आते हैं, चाहे वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में, जो हम डिवाइड कर सकते हैं। जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक है खास करके फेरेनिक्स, लैरिंक्स, ट्रैकिया, ये सभी अगर इनमें कोई इन्फ्लामेशन रहता है या फिर इनके पैसेज में कोई ऑब्स्ट्रक्शंस रहता है, तो इसकी वजह से भी खांसी आने की संभावनाएं रहती हैं। फिर हम बात करते हैं कि लोअर रेस्पिरेटरी पार्ट, लोअर रेस्पिरेटरी में खासकर ब्रोंकाई, स्मॉल पार्ट्स में अगर हम बात करें तो ब्रोंक्यूल्स, और खासकर बात करें एल्वियोली। तो अगर इनमें भी डिफॉर्मिटीज़ या किसी प्रकार का जो है कंजेशन रहता है, तो ऐसे में हमें खांसी की संभावनाएं हो सकती हैं, खांसी आ सकती है। तो हमें चाहिए कि हम अगर इन सारी चीज़ों को सफ़र कर रहे हैं, बार बार अगर किसी पेशेंट को मेडिसिन खाने के बाद भी अगर खांसी की समस्या बनी रहती है, तो ऐसे में पेशेंट को चाहिए कि हमको जो है डायग्नोस करके अच्छे से पहले डायग्नोस किया जाए। डायग्नोस के कई सारे कारण हो सकते हैं, जैसे सच एज एक्सरा या फिर उसका अल्ट्रासाउंड या फिर उसका सीटी स्कैन करा के ये सारी चीज़ों को बहुत आसानी से हम
उसको फाइनली रूल आउट कर सकते हैं और हम उसको बहुत ही अच्छे तरीके से फाइंड करके उसको अच्छे से डायग्नोस करके एक्चुअल उसके कॉज का पता निकाल करके हम फाइनली उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो अब बात आती है कि ड्राई कफ में, ड्राई कफ एक नॉर्मली ड्राई कफ रहता है, तो ड्राई कफ में हम बात करते हैं, मेनली हम इसके ट्रीटमेंट की बात करेंगे अब। तो ट्रीटमेंट में खासकर हम ड्राई कफ में अगर आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लिया जाए तो 1 चम्मच घी को गर्म करके और उसमें 1 कप दूध गर्म के साथ में डाल दिया जाए, उन दोनों को मिक्स करके और गरम गरम पिएँ। और ख़ासकर सोने से पहले पीने का इसका प्रावधान किया गया है कि सोने से पहले अगर ऐसे करके पिएंगे तो इस तरीके से ड्राई कफ जैसी समस्या को हम दूर हो सकते हैं। फिर ताज़ा अदरक लेके उस पर थोड़ा काला नमक डाल करके उसे मुंह में रखने से सूखी खांसी जो हमारा ड्राई कफ है उसमें आराम आ जाता है। फिर जैसे कि इसी क्रम में हम अगर बात करें, मोस्टली प्रचलन में जो रहते हैं वो कफ सिरप होते हैं, यानी कि खांसी के बहुत सारे सिरप, खासकर आयुर्वेदिक सिरप की अगर हम बात करें तो मार्केट में बहुत सारे सिरप अवेलेबल हैं, अलग अलग कंपनीज़ का अलग अलग सिरप अवेलेबल हैं। तो अगर हम कुछ खास अगर सिरप की बात करें तो इसमें डाबर का जैसे हनी टच सिरप की अगर बात करें, ये भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। और ब्रोमकोरिड के नाम से भी डाबर का कफ सिरप जो है मार्केट में अवेलेबल है। बैद्यनाथ का काश अमृत के नाम से और हिमालय का कॉफलेट के नाम से और केरला आयुर्वेदा का टिश्यूलिन आदि ये कफ सिरप मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगे, मतलब आसानी से मिल जाता है। और भी इसके अलावा बहुत सारे इन कफ सिरप को हम बहुत ही आसानी से इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये इनको आसानी से पिया जा सकता है। इनके अंदर वाइटल टेस्ट जैसी प्रॉपर्टीज़ नहीं होती और साथ ही साथ में इनके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत कम रहते हैं। तो ऐसे में अगर हम बात करें, खासकर हम अपने खुद के निजी प्रयोग की, बहुत सारे पेशेंटों को रहता है क्या है कि वो अपनी कफ जैसी प्रॉब्लम बहुत लंबे समय से लेकर अगर सफ़र कर रहे हैं, तो ऐसे में हम उनको बहुत ही कारगर मेडिसिन बताने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर हमें खासकर जो प्रायोगिक जो मोस्टली हम डेली रूटीन में हम अपने पेशेंटों को प्रिस्क्राइब कराते हैं, तो उसमें खासकर हम बात करेंगे पाउडर फॉर्म में। हम कई सारे पाउडर के चूर्ण को इकट्ठा करेंगे, कई सारे पाउडरों को हम इकट्ठा करेंगे। उसमें खास करके ध्यान दें, सीतोपलादी चूर्ण हम लेंगे, हरिद्रा रसायन चूर्ण लेंगे, फिर कटु चूर्ण लेंगे, अमृत भस्म लेंगे और पुष्कर मूल। अगर हम इनकी क्वांटिटी की बात करें तो सीतोपलादी हम 50 ग्राम लेंगे, हरिद्रा रसायन हम 25 ग्राम, फिर कटु चूर्ण हम 25 ग्राम, अमृत भस्म 5 ग्राम लेंगे और पुष्कर मूल चूर्ण उसमें 30 ग्राम। सभी को समान मात्रा में मिला लेंगे और फिर हम अगर इस्तेमाल की बात करें इस चूर्ण की, तो इसमें 1 चम्मच शहद मिला करके आप खाने के लिए दें और उसके 15 मिनट बाद गर्म पानी पीने का अनुपान करें, तो गर्म पानी का इस्तेमाल करें। साथ ही साथ में और भी अगर अदर मेडिसिन का हम इस्तेमाल करेंगे, महालक्ष्मी विलास रस या फिर श्वास कुठार रस, इनकी टैबलेट फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल है। अगर हम श्वास कुठार रस की बात करें तो श्वास कुठार रस 2 टैबलेट्स को सुबह शाम में दे सकते हैं। और महालक्ष्मी विलास रस की अगर बात करें, महालक्ष्मी विलास रस को पीस करके उसमें 1 चम्मच शहद मिला करके अगर उसको हम खाने के लिए दें तो उससे भी खांसी जैसी समस्या से बचा जा सकता है। उसके साथ ही साथ में श्वास का चिंतामणि रस, इसका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में हिमालय की ब्रिशोल नाम से जो टैबलेट मार्केट में अवेलेबल है, उसको 1 टैबलेट सुबह शाम दें, उससे भी हम काश जैसी समस्या से हम मुक्ति पा सकते हैं। साथ ही साथ में सेफोरेक्स नाम से जो चरका जो एक फार्मेसी है, वो सेफोरेक्स के नाम से जो टैबलेट मार्केट में अवेलेबल है, उसको भी हम 1 टैबलेट अगर सुबह शाम लें तो काश जैसी समस्या से, यानी कि कफ जैसी समस्या से
हम मुक्ति पा सकते हैं। इसी के साथ साथ में अगर हम बात करें आयुर्वेदिक नेज़ल ड्रॉप्स में क्या हो ले सकते हैं, अड़ू तेल या फिर षडबिंदु तेल, इन दोनों में से कोई भी एक तेल लेकर के दोनों नाक के दोनों साइड 2-2 ड्रॉप्स सुबह शाम लेने से भी हम कास जैसे यानी कि कफ जैसी समस्या से बच सकते हैं। और साथ ही साथ में आता है इसका दशमूल क्वाथ शोरस, दशमूल क्वाथ। अगर हम इसका भी युक्तिपूर्वक और गर्म पानी के साथ युक्तिपूर्वक अगर हम इसका इस्तेमाल करें तो हम इस कास से यानी कि कफ जैसी प्रॉब्लम से हम मुक्ति पा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आज हमारी इस वीडियो से आप जो है काफ़ी अपनी नॉलेज को गेन किया होगा। और हम चाहते हैं कि अगर आप हमारे नए चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और इस तरह की वीडियो को आप देख सकें और दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच वॉचिंग दिस वीडियो। ऑल द बेस्ट।